दुनिया का सबसे बेवकूफ पक्षी। क्या आपने कभी शूभिल पक्षी के बारे में सुना है? अगर नहीं तो मैं आपको बता दूं कि यह दुनिया का सबसे बेवकूफ पक्षी है। यह 6 फुट ऊंचा होता है और इसका आईक्यू गूगल के अनुसार नेगेटिव में होता है। शूभिल पक्षी की अजीबोगरीब आदत यह है कि जब कोई इंसान इसके पास आता है तो ये अपने पंख तोड़ देता है ताकि उसे गिफ्ट दे सके। हाँ, आपने सही सुना। ये पक्षी इतना बेवकूफ है कि ये सोचता है कि इंसान उसके टूटे हुए पंखों को देखकर खुश होंगे। शूभिल पक्षी कई घंटों तक एक जगह पर खड़े रह सकते हैं। इनका डिसीजन मेकिंग भी बहुत ही खराब होता है। यदि उनके सामने खाना रख दिया जाए तो वे घंटों तक यही सोचते रहते हैं कि इसको खाना चाहिए या नहीं। कई बार तो ये इतने बेवकूफ होते हैं कि खुद को ही चोट पहुंचा लेते हैं। एक बार एक शूभिल पक्षी अपने चोंच को जमीन पर इतना जोर से मारा कि उसकी चोंच टूट गई। शूभिल पक्षी इतना बेवकूफ है कि वह पानी में आग लगाने की कोशिश करता है।